चिल्ड्रन, कुसुम मैम की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम थर्ड क्लास के सब्जेक्ट इंग्लिश का लेसन फर्स्ट हेलो रेन में आने वाले कुछ MCQs को सॉल्व करना सीखेंगे। और वीडियो शुरू करने से पहले एक और बात बच्चों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। और अगर आप अभी तक मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी करें और साथ में दिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो देखिए, आज हम शुरुआत करते हैं यहाँ पर क्वेश्चन फर्स्ट से। फर्स्ट क्वेश्चन इज, हु इज़ द पोइट ऑफ द पोएम हेलो रेन? यानी कि हेलो रेन पोएम का पोइट कौन है, कवि कौन है? यहाँ ऑप्शन दे रखे हैं, सुनील दत्त, बरखा दत्त, उषा दत्त या संजय दत्त। तो बच्चों, आप इस पोएम के पोइट का नाम याद कर लीजिए। पोइट का नाम है उषा दत्त। ऑप्शन हमारा यहाँ पर आएगा शी। तो देखिए, एक बार हम देखते हैं हमारा ऑप्शन सही है क्या। यहाँ पर देखो, हाँ, वेरी गुड, बिल्कुल सही है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट गो अवे? क्या चली जाए? इस रेन में आया है ना, इसमें पोएम में आया है ना कि चली जाए। क्या चली जाए? ऑप्शन देखिए, रेन, ट्रेन, क्रेन या ब्रेन। हाँ, बताओ बच्चों। रेन गो अवे, तो रेन के, बारिश के जाने के लिए कहा गया है। तो ऑप्शन कौन सा है हमारा यहाँ पर? हाँ, ऑप्शन है हमारा यहाँ पर ए, रेन। थर्ड क्वेश्चन इज, व्हाई डज जॉनी नॉट वांट रेन टुडे? जॉनी आज बारिश क्यों नहीं चाहता है? क्यों नहीं चाहता है? ऑप्शन देखिए, ए ऑप्शन दे रखा है, ही वॉन्ट्स टू सिंग अ सॉन्ग, वह एक गाना चाहता है, वो मतलब कि एक गीत गाना चाहता है। बी ऑप्शन है, ही वॉन्ट्स टू प्ले, वह खेलना चाहता है। सी ऑप्शन दे रखा है कि ही वॉन्ट्स टू स्लीप, वह सोना चाहता है। और डी ऑप्शन है, ही वॉन्ट्स टू गो फॉर अ वॉक, या वो वॉक पर जाना चाहता है। तो बताइए बच्चों, वह खेलना चाहता है। तो ऑप्शन कौन सा आएगा यहाँ पर? ऑप्शन आएगा बी, ही वॉन्ट्स टू प्ले। यानी कि जॉनी बारिश को चले जाने के लिए कहता है, क्योंकि वो चाहता है कि जब बारिश चली जाएगी तो वो खेलने लग जाएगा। फोर्थ क्वेश्चन इज, व्हाट डू चिल्ड्रन डू विथ रेनी वाटर? बच्चे रेनी वाटर के साथ क्या करते हैं? यानी रेनी वाटर बच्चों, बरसात का पानी। तो उसमें क्या करते हैं बच्चे? ऑप्शन देखिए, दे रन द शीप, वे शीप चलाते हैं। शीप, यहाँ पर शीप होता है बच्चों भेड़, भेड़े। सेकंड ऑप्शन दे रखा है, दे रन पेपर बोट, वे पेपर बोट चलाते हैं। सी ऑप्शन है कि दे, यहाँ देन गलती से लिख दिया गया है, यहाँ दे आना चाहिए। दे रन फिश, वे फिश चलाते हैं। दे रन स्नेक, वे सांप चलाते हैं। तो क्या आएगा बताओ? बच्चे वर्षा में क्या चलाते हैं? वर्षा के पानी में पेपर बोट चलाते हैं। तो ऑप्शन क्या आएगा हमारा? ऑप्शन आएगा यहाँ पर बी, दे रन पेपर बोट। फिफ्थ क्वेश्चन इज, फ्रॉम वेयर द रेन कम्स? बारिश कहाँ से आती है? तो ऑप्शन देखिए, फ्रॉम द स्काई, आकाश से आती है। फ्रॉम द अर्थ, धरती से आती है। या फ्रॉम द क्लाउड्स इन द स्काई, आसमान में बादलों से आती है। या फ्रॉम द रूफ, छत से आती है। बताओ बच्चों, बारिश कहाँ से आती है? पता है? हाँ, ऑप्शन सी। और क्या है ऑप्शन सी? फ्रॉम द क्लाउड्स इन द स्काई, यानी कि आसमान में बादलों से बारिश आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, व्हाट डज मुन्नी वियर इन रेनी सीजन? मुन्नी बरसाती सीजन में क्या पहनती है? क्या पहनती है वो? वेस्ट कोट, रेन कोट, वाइट कोट या हाफ कोट? तो बताओ बच्चों, मुन्नी ने रेनी सीजन में क्या पहना है? रेन कोट। ऑप्शन क्या आएगा? ऑप्शन आएगा हमारा यहाँ पर बी,
रेनी कोट। विच थिंग हेल्प्स अस इन रेन? क्या चीज़ है जो बारिश में हमारी हेल्प करती है, जो बरसात में हमारी सहायता करती है? ऑप्शन है अम्ब्रेला, बैट, हैट या बैग। तो बताओ बच्चों। अम्ब्रेला है ना। और अम्ब्रेला का ऑप्शन कौन सा है बताओ? ऑप्शन आएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट वाज मुनी's मूड एट द बिगिनिंग ऑफ द रेन? बारिश के शुरुआत में मुन्नी का मूड कैसा है? कैसा था? वॉज यानी कि कैसा था। मुन्नी का मूड जब बारिश शुरू हुई उस समय कैसा मूड था उसका? सी फेल्ट हैप्पी, वो हैप्पी फील कर रही थी। सी फेल्ट सैड, वो उदास फील कर रही थी। या सी फेल्ट क्यूरियस थी, या सी फेल्ट बैड थी? क्या थी पता है? सी फेल्ट सैड, वो सैड फील कर रही थी, वो उदास फील कर रही थी। तो यहाँ पर ऑप्शन कौन सा आएगा हमारा? ऑप्शन आ जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट इज द कलर ऑफ क्लास बोर्ड? यानी कि क्लास बोर्ड का कलर कैसा है? क्लास बोर्ड यानी कि बच्चों अपनी कक्षा में जो बोर्ड होता है कैसा कलर होता है उसका बताओ। ऑप्शन दे रखे हैं ब्लैक, पिंक, रेड, ब्राउन। कौन सा कलर है बताओ? हाँ, ब्लैक कलर। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर आएगा ए, ब्लैक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए व्हाट इज द कलर ऑफ बुक? बुक का कलर कैसा है? तो बच्चों वैसे यहाँ पर जो ये क्वेश्चंस दे रखे हैं ये चारों ही क्वेश्चन आपके जो आपका हेलो रेन लेसन है उसमें इट से स्टार्ट होने वाले यानी कि इट प्रोनाउन लगाकर हमें कुछ सेंटेंसेस बनाने हैं, वो बनाने दे रखे हैं, वो फिलअप भरने हैं और उसमें ये सभी क्वेश्चंस आपके दे रखे हैं। अगर आपने लेसन को अच्छी तरह से रीड नहीं किया है तो आप लेसन को अच्छी तरह से रीड करिए। इसके लिए आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए और प्लेलिस्ट में आपको क्लास 3rd की जो प्लेलिस्ट है उसमें मेरी सारी वीडियो मिल जाएगी। उसमें हेलो रेन में जाकर आपको ये फिलअप ध्यान से उनको अच्छी तरह से करना है और उसमें बुक का कलर भी दे रखा है, एक साइड में ब्लैक बोर्ड दे रखा है, चौक है, टेबल है, इन सब के कलर्स दे रखे हैं और इस तरह से उसमें मैंने अच्छी तरह से आपको समझा रखा है तो वो आप वहाँ जाकर अच्छी तरह से समझ सकते हैं। अब देखिए वहाँ पर जो बुक है उसका कलर रेड कलर है, इसलिए यहाँ पर हमारा ऑप्शन जो है जो इसने दे रखे हैं कि ब्लैक, ब्लू, रेड, ब्राउन, तो वहाँ पर उस बुक में रेड कलर दे रखा है बुक का, इसलिए यहाँ ऑप्शन हमारा यहाँ पर आएगा सी ऑप्शन। और सी ऑप्शन कौन सा है बताओ? रेड। नेक्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट इज द कलर ऑफ अ चॉक? चॉक का कलर कैसा है? ब्लू है, रेड है, वाइट या पिंक? तो चॉक का जो कलर है आपकी बुक में देखना, वैसे बच्चों जो चौक होते हैं वो अलग अलग डिफरेंट कलर्स के भी होते हैं लेकिन आपकी बुक में वाइट जो है चौक दे रखा है, इसलिए यहाँ ऑप्शन हम इसमें सी ही लिखेंगे। यहाँ इसमें सी ऑप्शन आएगा और उसका आंसर आएगा वाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट इज द कलर ऑफ द टेबल? टेबल का कलर कैसा है? वाइट, ब्राउन, येलो और ग्रीन? तो टेबल का जो कलर है वो बच्चों ब्राउन है, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन आएगा बी, ब्राउन। तो बच्चों आज इस वीडियो में केवल इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको आपका और जो भी चैप्टर है आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग जितने भी लेसन्स आपके एग्ज़ाम में आएंगे उनकी बारी बारी से मैं वीडियो बना रही हूँ और अगर आपको वो देखनी है तो आप मेरे चैनल ऑनलाइन स्टडी हब को सब्सक्राइब भी कर लें और साथ में एक बेल आइकॉन मिलेगा उसको भी ज़रूर प्रेस करें ताकि आप तक मेरी वीडियो सबसे पहले पहुँचे और आप इसी तरह से बढ़िया तरीके से पढ़ते रहें। और आपको एक और बात बच्चों,
इससे आपको ट्यूशन लगाने की भी कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जब भी आपको कुछ समझ में नहीं आएगा तो आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, आपकी क्लास के अकॉर्डिंग वहाँ पर वीडियोस निकालिए और उसे आसानी से देखिए। तो बच्चों फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बच्चों।